एक गहरे जंगल में एक हरी तोती रहती थी। उसके घोंसले में 3 अंडे थे और वो उनसे बहुत प्यार करती थी। एक दिन वो खाना ढूंढने के लिए जंगल में उड़ गई। जैसे ही वो दूर गई, घोंसले के पास से एक सांप आया और एक अंडा खा गया। जब टोटी वापस आई, उसने देखा एक अंडा कम है। वो गुस्से से भर उठी और सांप को ढूंढकर उस पर हमला कर दिया। टोटी और सांप के बीच जबरदस्त लड़ाई हुई। आखिर में टोटी ने सांप को मार डाला। कुछ देर बाद बाकी के 2 अंडों से छोटे बच्चे निकल आए, पर फिर वो रोने लगी क्योंकि आप नए लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।